तो अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप किस तरह खैर खैरियत रखे इस छोटी सी आज के लोग का आगाज़ करते हैं। माशाअल्लाह कुरान को देख कर पढ़ कर मैंने आज के लोग का आगाज़ किए। आज हम बना रहे हैं मज़ेदार नमकीन प्याज वाला चिकन। आज आपको दिखाते हैं उसकी बनते रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज हम बना रहे हैं प्याज नमकीन गोश्त। तो ये देखे माशाल्लाह, पहले मैंने लिया 3 पाव चिकन लिया है। उसके अंदर ये मैं डालूँगा ये 4 से 5 अदद ये प्याज है। ये 3 हिस्सों में किए हुए हैं, 4 हिस्सों में ये डालेंगे इसके अंदर। और इसके बाद ये लहसुन अदरक का पेस्ट है, ये इसके अंदर डालेंगे। तो फिर इसके अंदर ये ढेर सारा पानी डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब इसके अंदर इसके नीचे मैं चूल्हा जलाऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये तकरीबन 10 मिनट 7 से 10 मिनट तक ये प्याज गलने दूंगा। उसके बाद ये प्याज निकाल के इसको फिर मशीन में डालकर बारीक करूँगा। फिर इसके अंदर ग्रेवी बनाऊँगा। फिर उसके बाद आपको दिखाऊँगा कि क्या क्या प्रोसीजर है। एक बात भूल गई थी, ये मोटी इलायची एक अदद इसके अंदर डाली जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये तकरीबन ½ चम्मच जो है ये नमक का इसके अंदर डालता है, वो भी मैं भूल गया था। ये देखिए हम नमकीन गोश्त के अंदर ज़्यादा नमक नहीं डालते, कम नमक डालते हैं। माशाल्लाह ये देखें 8 से 10 मिनट हो गए हैं। ये मैं प्याज अंदर से निकाल रहा हूँ। ये देखें जी, प्याज निकाल कर ये मैं ये पीस लूँगा इसके अंदर। ये हमने ग्राइंड मशीन जो होती है ग्राइंडर, उसमें ग्राइंड करना था, लेकिन हमारे पास वो नहीं है। तो हम ये कुंडी डंडे में इसको पीस लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें पापा निकाल रहे हैं और मैं थोड़ा थोड़ा पीस रहा हूँ। पापा पीस रहे, ये देखें। तो ये देखें माशाल्लाह मैंने ये वो बना लिया है। प्याज फ्राई कर लिए थे और मिर्ची सब्ज़ है, ये इसके अंदर डाल रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके अंदर हिलाना शुरू कर दिया मैंने। और ये अब थोड़ा सा खुश्क होएगा पानी। उसके बाद फिर मैं इसके अंदर दही डालूँगा। ये मेरे पास मैंने दही लिया था 50 रुपए का, और ये भी इसके अंदर डालेंगे। ये देखिए पानी खुश्क हो गया काफ़ी सारा, ऊपर बोटियाँ नज़र आ रही हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसके अंदर मैं दही डाल रहा हूँ, कि मैंने दही लिया था। देखिए माशाल्लाह से हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। अभी हम आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही प्यारी लग रही है। माशाल्लाह से जो सा हमारा प्याज वाला नमकीन चिकन था वो बनकर रेडी हो चुका है। अभी आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। तो मेरे प्यारे भैया देखिए माशाल्लाह से अब हम अपना प्याज वाला नमकीन चिकन टेस्ट करने लगे हैं। माशाल्लाह बहुत ही ज्यादा मजे का बना हुआ है हमारा प्याज वाला नमकीन चिकन। माशाल्लाह बहुत ही ज्यादा मजेदार। हम नहायत मजबूर लोग हैं, हम बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं, लेकिन हम ये इसलिए ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारा चैनल चल जाए। अल्लाह ताला हमारे हालात से खूब वाकिफ़ है। तो आप सब हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप हमारी मदद भी करें। अल्लाह तबारक व तआला आप सब से हम सब से राज़ी हो जाए, हमारी परेशानियों को दूर फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। आज के लोग का करते हैं एंड।